माता जी नमस्कार। मैं डॉक्टर अमित कुमार सैनी आपके गीतांजलि हर्बल यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम आप लोगों ने देखा है कि मौसम के परिवर्तन के समय बच्चों को बड़ों को नज़ला खांसी बार बार बना रहता है। तो उसके लिए आप एक चूर्ण लिख लीजिएगा जिसे बोलते हैं सीतोपलादी चूर्ण। उसमें आप मिश्री 100 ग्राम लीजिएगा, वंशलोशन इसको तवासीर भी बोलते हैं। तवासीर लेनी है आपको 50 ग्राम, पीपल लेनी 25 ग्राम, इलायची लेनी 10 ग्राम, दालचीनी लेनी 5 ग्राम। इसे पंसारी की दुकान पर जाइएगा, लाइएगा और इसे ग्राइंड कीजिएगा। ग्राइंड करने के बाद में इसको पाउडर बन जाएगा। फिर इसको पाउडर बनाने के बाद में आप इसमें शहद मिला करके आप इसे छोटे बच्चे को 1 ग्राम, बड़ों को जो 16-17 साल के हैं उसको 3-4 ग्राम तक दे सकते हैं। सूखी खांसी है तो उसमें आप मक्खन या देसी घी मिला सकते हैं, मक्खन ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जिसको बलगम वाली खांसी है उसे आप शहद में मिला करके दे दीजिएगा। अगर किसी कारण से आप उसे नहीं बना सकते हो, हमारे गीतांजलि हर्बल्स कंपनी का गीकासा कफ सिरप आता है, इसमें सभी कंटेंट्स पड़े हुए हैं। आप सूखी खांसी है तो गर्म पानी में ले लीजिएगा, देसी खांसी है तो आप इसे ताज़े पानी में। आप इसे इंडिया मार्ट के माध्यम से भी ऑनलाइन खरीद सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मुझसे कोई भी कांटेक्ट करना चाहता है तो मेरा स्क्रीन पर नंबर चल रहा है। जय माता दी, नमस्कार।